अगर आप भी एक अफोर्डेबल प्राइस में गेमिंग और वीडियो एडिटिंग पीसी ढूंढ रहे थे तो ये पीसी बिल्ड आपके लिए परफेक्ट होने वाला है। इस कंप्यूटर में हम AMD Ryzen 5 का प्रोसेसर इस्तेमाल कर रहे हैं जिसका मॉडल है 4600G। इस प्रोसेसर में आपको 6 कोर 12 थ्रेड्स देखने को मिल जाते हैं। गीगाबाइट ब्रांड का मदरबोर्ड इस्तेमाल कर रहे हैं जिसका मॉडल है B450। 8GB का DDR4 वेरिएंट में रैम का इस्तेमाल कर रहे हैं जो कि सिंगल स्टिक का है। 500GB की NVMe SSD इस्तेमाल कर रहे हैं जो कि क्रूसियल ब्रांड की है। इसके साथ ही हम इस कंप्यूटर में एंटी स्पोर्ट्स ब्रांड का 450 वाट का पावर सप्लाई का इस्तेमाल कर रहे हैं जो कि इन सभी कंपोनेंट को प्रॉपर्ली पावर सप्लाई देने के लिए परफेक्ट होने वाला है। कैबिनेट का इस्तेमाल कर रहे हैं वो भी जेब्रॉनिक्स ब्रांड का है जिसका मॉडल है Z Fusion। अगर आप इसकी जगह कोई और कैबिनेट लेना चाहे तो स्क्रीन पे आप देख सकते हैं ये कैबिनेट भी लगभग सेम प्राइस रेंज में मिल जाएंगे। ये कंप्लीट पीसी बिल्ड का प्राइस मात्र 22,490 रुपए है।